रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब अज माशाल्लाह आए पे लुडन मंडी ते लुडन बकरा मंडी माशाल्लाह 2025 की कुर्बानी दे सब तो खूबसूरत और A+ क्वालिटी के बकरे दे इंशाल्लाह रेट भी चेक करावांगे जनाब। ते फिर वीडियो ने शुरू तो लेते आखिर तक जरूर वॉच करना है। और मेरी छोटी जी गुजारिश भी है दोस्तों को कि जेडे मेरे दोस्त इस चैनल ते नवे ने मेरे चैनल मतलब सब्सक्राइब कर लेवें और नाल ही लाइक कर देने और तुहानू बासानी वेखो जी ये खूबसूरत और प्यारी वीडियो बासानी मेरे तक पहुंच सके। तो लो जनाब इस तो बाद वीडियो का आगाज करने हैं। बाकी यार लाइक बड़ा कम करते हैं, थोड़े जे लाइक किया करो यार। सानू इस चीज़ के पता होता है कि साडा एक दिल वड्डा हो जाता है कि यार सानू भरावां ने लाइक किया पिया और सब्सक्राइब भी किया करो और बैल आइकन नू जरूर दबाया करो यार। बड़ी मेहनत कर रहे हैं गर्मी के सिर्फ तुहानू शौक भी चेक करवाने और नाल दे नाल तुहानू खरीदारी भी करवानी है। हुण वेखो जी इस तो बाद खूबसूरत नहीं होंदा मदरसा नस्ल जितने कलर पाए जाते हैं खट्टा चीना लाल चीना और चिट्टे ताल दे विच माशाल्लाह 3 कलर हैं और तिन्ने दे तिन्ने कलर माशाल्लाह इस लाट दे विच हैं। बाकी जनाब भाई नू डिटेल नाल भी आखने चेक करवे देन लेकिन तुहानू तफसील नाल चेक करवा रहे हैं माशाल्लाह। फेस ब्यूटियां चेक करो बड़ियां प्यारियां माशाल्लाह फेस ब्यूटियां दे विच हैं। बाकी जनाब भाई कोल पुछना जनाब किन्ने बकरे ने की डिमांड करदे न और एंड ते रेट भी पूछांगे। लेकिन वीडियो जो बंदा स्किप करता है ना वो कुछ ऐसी गल्लां होंदियां ने कुछ ऐसे जानवर वो स्किप हो जाते हैं तुहाडी नज़र च नहीं आते। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। की नाम है भाई दा? सैयद रुस्तम शाह। जी जी शाह जी कितने रहंदे हो? और रियायत शाहपुर शरीफ है। शाहपुर शरीफ है हासिलपुर वाली साइड जी हां। ठीक कितने बकरे इस टाइम टोटल खड़े हैं अपने आपको 9 जानवर 9 बकरे खड़े पे ठीक हो गया। अच्छा शाह जी 9 बकरे अगर कोई लवे तो कोई प्यार मोहब्बत वाली गाल भी करो तो लेकिन एक सानू एक एक करके बकरा चेक करा दियो। लो जनाब तफसील नाल बिरावां नू चेक करवे ने एक एक बकरा कि तुहानू अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन होवे। अच्छा शाह जी इस बकरे की कितनी उम्र है पई? 6 साढ़े 6 महीने उम्र है। 6 तो 6.5 महीना का माशाल्लाह पटोरा है पिया। चेक करो माशाल्लाह चिट्टे ताल दे विच ने और खटियां चिड़ियां इसू माशाल्लाह विच बड़ा प्यारा माशाल्लाह पटोरा है पिया। लो जी पहले नंबर पे आ गया जी। इस तो बाद दूसरे ले आओ शाह जी एक एक करके मैं चेक करवाई हो। ये जी पहले नंबर पे हो गया जी माशाल्लाह लाट भी देख रहे हैं। उस तो बाद माशाल्लाह दूसरे नंबर वाला पटोरा भी आ गया जी। लो जनाब माशाल्लाह हुस्न चेक करो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे और खूबसूरत माशाल्लाह बकरे पे। शाह जी कितने महीने का है? ये उतना 6 साढ़े 6 महीने सारे 6.5 तो 7 महीने 7 महीने सारे 6-7 महीने माशाल्लाह चंगे कादार है छोटे मोटे तो नहीं है। अच्छा 2 हो गए बाकी नाल दे नाल चेक कराइए। लो जी माशाल्लाह तो चंगे कादल है यार जिवें लगदा है 10-11 महीने का बड़ा कादी सु माशाल्लाह बिल्कुल बच्चा है। किन्ने के महीने का है? 7 महीने का है ग्रोथ वाला बच्चा है माशाल्लाह। इस बार चेक कराइयो नाल दे नाल माशाल्लाह क्या बात है क्या बात है। एक दूसरे चढ़ते सोहने बकरे माशाल्लाह लेंदे ने। ये कित्थों लेंदे ने? मंडी च लेंदे ने घरां च लेंदे ने? अच्छा मंडी चो लभे मंडी चो खरीद लिया घर चो लभे घर चो ला लिया बाकी चीज A+ लेंदे ने ठीक है। रेट भी पूछने इंशाल्लाह तुम जानवर माशाल्लाह चेक कराइए एक एक बकरा माशाल्लाह। एक यार तोहफा खलोता चेक करावा ना पर एंड ते बड़ा दिल नू लगा यार माशाल्लाह खूबसूरती बड़ी है माशाल्लाह क्या बात है। हुण लियांदा है माशाल्लाह ये 10 हो गए टोटल ठीक हो गया जी क्या बात है। बड़ा प्यारा माशाल्लाह पठौरा पिया। अच्छा कितने के महीने का है? माशाल्लाह यार हुस्न है ना खूबसूरती है माशाल्लाह खूबसूरती क्वालिटी वाले नंबर 1 है। अच्छा शाह जी गल्लां चलदी रह राब्ता नंबर आ गया जी। बाकी जनाब माशाल्लाह बड़े खूबसूरत माशाल्लाह क्वालिटी दे विच माशाल्लाह बकरे खड़े ने। बाकी जनाब मजीद भी इंशाल्लाह जानवर रेट चेक करें वीडियो के नाल बना बिरा इंशाल्लाह मंडी की फुल अपडेट तो देने माशाल्लाह भी की रेट चल रहे हैं की रेंज के बकरे आए ने बकरी रेट भी इंशाल्लाह तो चेक करावांगे इंशाल्लाह।